राम राम सारे बण भाइया ने काकी ताइया ने दी जमाइया ने यारिया सुनाइया ने सारे न राम राम भाई। ठीक ठाक सारे बच रहे हो जाडा पालत है। हम तो बच नहीं रहे। हाँ सारे का खांसी जुकाम और बस करड़ा काम कर रखा है। मन तो हो गए दिन 20 पड़ी नर भैया तड़के का टाइम है। इताकसी पानी देगी थी चाय देगी थी और अपनी रजाई में ही बढ़ रही हूँ बस। चाह पीने लग रही हूँ। खा वीडियो भी शुरू कर लिया। कोई क्लिप लकड़ जाएगी वीडियो बन जाएगी ना तो टाल बाल और चुक्कर लग गई है। बेरा न काम धंधा करा थे न करया कर दे हंड्या कर दे सारे दिन जब को नहीं कर दे शिलक लग गिरी वाड़ रजाइया में बड़े बड़िया का ठंड बैठ जा है। या कोई बात से बता कि मैं भी काम की बात नहीं के कर लिया। फिर तो भैया जाओ चाय पी लो सारे गरम गरम अदरक काली मन तो ले है पी। बोले ना जाता कई बार भी कल भी ना वीडियो गई थी ने मुखा फिर रोज रोज ना जाएगी तो ठीक नहीं बनाऊँ मखाएगा दिखली टाइम हो रहा है 8:45 बजे का और मौसम दिखा दूँ बाहर का। धुंध देखो कितनी तेज आज ना हाथ नहीं दिखता। वाह है ये देखो शमी आई घर भी नहीं दिखती अच्छी डालता कति ठठरू पर है धुंध का जमा और पढ़ने का भी टाइम ये है। संक्रांत ताई कहा कर दे पहले तू तो ज्यादा लेकिन संक्रांत अगला दिन हो गया आज जब तक इतनी धुंध पाई है। और ये ताक्सी साइड सड़ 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 कामा का जुट रही है। चाह पानी पै दिया झाड़ू काढ़ा है और ये न्यून दिखा दूँ मशीन ला रखी है। या कुछ कपड़े मारे हो गए थे कुछ कपिल लेके आ रहा है और आड़ा भी तैयारी करके छोड़ रखी है। ये चून भी लिया है और यह पिट्ठी है वानू का परामठेगी और यह फिर और सारे के परामठे की रही हो इसमें मिलाना है चीर की न और ये शायद चटनी बनानी है तो इतना के का छोटा मोटा मैं कर दूँ इसमें तो के कुछ हाथ गिले होने न और कुछ है न तो यह मैं बना दूँ और धो लिया हूँ इसने और वानू सीटी बस सुत्या पड़ा है। लो भी ताक्सी झाड़ू झूड़ू काट आई थी फिर लग गई थी आलू के परांठे बनाने खातर। आलू की पिट्ठी बना के चून चान बे के नर छोड़ रखा था। फिर मन तो जनू खाने नहीं थे परांठे शिलक में खा से देंगे फिर ऊँ भर दिए मतलब पिट्ठी भर दी और घी लान के टाल कर दी तो वह परांठे का डाल बढ़िया हो गए। और आड़े थोड़े सीधा रखे हैं आलू वानू खातर बिना मिर्च वाले और खाओ फिर भी को नहीं ठंड सी स्कूल में जाएगी न जब बल्कि नुकी से कोई और बालक लेके आऊँगे ना उनका खा लेगी परांठा आलू का आराम देंगे ना बना के न उसने कति नहीं खाएगी। ये काम बालक रखे तो चौकी चौकी पिट्ठी पर रहती मिट्टी को मुँह के सया इताकसी पट जाता है कदा इतना वानू सेट उठाया था पापा का गेला गया था फिर इसका भी ठंड बैठ रही खांसा तो खर खर इसका आवे मखा भी तो राशि बन गए जाडा कभी कतरी संक्रांत पास जाडा शुरू कराया है बोल संक्रांत अगले दिन सारे दिन यो देख ली 7 दिन रखा है इसने आग पूरे दिन कहीं ना बेरा पट्या कोड पर मक दिन लकड़िया कोड पर दोपहर आवे हर संक्रांत वाला दिन बल्कि जाडा था ना गाम था। मेरा बहुत सुंदर लग रहा रे मेरा बेटा सबसे सुंदर रे मेरा लड्डू से सुंदर कोई भी नहीं रे। देखो आए मेरा बढ़िया ये बिन स्कूल में छोड़ के आऊँ तो आज ठंड भी कसुत्ती है टाला कर दूंगी मेरे ख्याल में। धुंध इतनी है आग कुछ भी ना दिखता इतनी तेज है।
और फिर सिलक लग गई उड़े बिहान लगे आड़ न्यू ले बैठी रहूँगी तो मेरे ख्याल में थोड़ा आराम हो जाएगा। और ताक्सी की तब मशीन ला रही है कि रोटी टुक्को का लाग रही है, बहुत सारे काम छड़ रहे से हो रहे से, एक आधा कटल कर देंदी, हाथ लवा देंदी, बीमारी ने दुखी कर दिए। अगल मेरा पोता का भी हो गया आज तो और मारी गई मैं चढ़ाई नहीं हंडू की, इसकी मुश्किल हो गई। ओहो चाचू को भी हो गया, सभी को हो गया भाई, मारा तो खांसी आवा सारे ने, सभी का हो गया। चलो मनु माम तो करते फिर सभी को, और पापा तो भी हो गया, मम्मा को, मम्मा फिर भी हमने रोटी टुका खा लिया था। और कपिल लग गया था इन्वर्टर न देखण, बहुत घने दिन हो गए न्यू पड़े न कि खराबी आ रही थी बेरा ने, इसमें तार सा भी टूट रहा था, एक ये आड़त कोई ये ढक्कन सा टूट रहा था, कोई साबित था, और नरा अड़ंग बड़ंग पानी कम्बल कोई नहीं, एक तो अड़क न्यू घनी समस्या रहे, तो इनका न टाँका लाग रहा था खोलन का पूरा। मेरे ख्याल में इसने घंटा 2 घंटा लाग गए होंगे आराम तो सारा काम होने में, फिर हो गया ईसा जमाकती चमकदा सही, और बलसर डाल करकी सारा, और फिर जचा भी बलसर दिया था ना, तो न्यू धरिया था आए थे उदन के बा कोई काम पाया ही रहा कर है कपिल आओ जब कभी कोई यो काम करवावांगे, कोई यो करवावांगे, बिजली का हो और कुछ हो कि मतलब सारे ने अपने करे ले वह घर ने। फिर एक बार दुकान पर गया उड़ा, इनकी ये चीज़ नहीं मिली, फिर अलीपुर तो जाके लेके आया, जब जाके बात बनी पूरा टाइम लग जा। और वानू तो दे रखा था फोन, वह अपनी फोन देखा थी रजाई में बड़ी बड़ी ना, तो वह भी माँ आले वह न्यू का पैसे मैं कर दूँ सारे काम, तुम रहने दो, उसका ही सांडी काम है। तो भाई इतनी बार की मेहनत के बाद अब देखो किसा बने इन्वेटर। लो भाई तड़के लगा था कपिल 11 बजे 10:30 बेरा ने, और पूरा रेडी कर दिया है। ये देखो जचा भी दूसरी जगह दिया, पहले अंदर ही थी नीचे, ये भी वो है स्टैंड उसका कूलर का, उसको ऊपर धर रखा था पहले में, तो यो तो जब भी ये साइड हम धरी थी, तो ये भी ऊपर धर दी नीचे, तो अपना दिक्कत को नहीं आवा कि मैं भी। अरे सही काम हो गया, 1 नंबर का जमाई भी चेक करने खातर छोड़ रखा है। अरड़ चढ़ा रखी है चाय, और 2-5 हो गए ताकि आ जाइए ना है, बस चाय बन जा फिर पीवांगे बैठ की ताकि आ जाए ना। जय राम जी की वही सारे ने फोन आओ है डिम्पल का, सुन लूँ ओ कट गया, कंधी कट गया, ये छाणी की धरूँ इसने, फिर कदे ताकि वार ला दे हैं, करे तो ना कर दे जाओ ही है, 6-7 मिनट ऊपर हो गया तो क्यों हो ही नहीं मेरा वार करया नहीं करती। चलो छाने दिया आंधी होगी तो हैं, हैं तो फोन तो चल रही है, क्या बात हुई? चल रहा है मेरा वीडियो है, वीडियो चल रहा है, क्या था बस छाण दी 1 और रुपया भाई थोड़ी सी रही, दो तो भी ऊपर टेम हो लिया आज तो, कति टेम पर बहुत हूँ आके खड़े सब, लो भी रख दें इसमें और पी लिया फिर। पी लो चाय गरम गरम, सारी चीज़ें दिखा दो बार भाई, मनु ऐसे बात नहीं बनेगी, सारी चीज़ें दिखा दो, इतनी सारी चीज़ें कौन लेके आया है ये भी बता देना। कौन लेके आया मेरे लड्डू के लिए इतनी सारी चीज़ें, जल्दी बताओ।
आए रे नु सारी सारी बात बता दिया करो पापा जी। मैं ऐसे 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 बैठ के बताता हूँ सारी सारी बातें। पापा को भी बिठा लो यहाँ पे। बैठ जा। वो डूबल। ओहो अब दिखाओ इतनी सारी चीजें। ये इतनी सारी तो हुई। ये चॉकलेट कि अब क्या बोलते हैं मम्मी इनको, चॉकलेट इनको। ये आई थी मेरे मम्मी के लिए एक पैकेट तो। और फिर ये चिप्स आए थे। और वही ये टॉफी आई थी। और वही ये गज्जक आई थी अलग अलग फ्लेवर की, कोई किसी की मतलब। और चॉकलेट दिखा दी। और ये आए थे, फोन आ गया पापा का। ये आई थी क्या बोलते हैं इसको, हेलो, डेयरी मिल्क वाली। हाँ और ये चॉकलेट। वाह चॉकलेट की बता रही गलती है क्या था मन्नू? तो गज्जक लड्डू भी याद दिला। दादी को नाम याद नहीं आया था। दादी को नाम याद नहीं आया था मन्नू। इसमें क्या था? इसमें तो शायद टॉफी है। गोल गोल गली सारी होती है ना। इतनी सारी चीजें आई थी वही मेरे मम्मी की। जो एक बैग फुल भरा आया था। ओ निकल गई कोकले। निकल गई सारी चीजें हमारी। अब हम इसको देखेंगे गज्जक को निकाल के। अच्छा दिखाओ, वन वाली बात है, दिखाओ। इब के गिरेगा प्याज और हरा धनिया है। अरे बाप रे। नहीं ताकि इतनी यो दूंगी। इसमें क्या दिक्कत है? यो नरम हदाऊँ बुक्कड़ लायक जैसे यो फिर भी लड़ना है। और बुक्कड़ भी खड़े खड़े अच्छा रहा है ऐसे। कल यार शॉर्ट वीडियो ने सब सराहने को है। शाबाश ही तक से इसी वीडियो बनाया कर रोज। एक नंबर की वीडियो लग गई वह सब ने। इसी बनाया करेगी नहीं वो। देखते हैं बनाते हैं ऐसे बोल करगी। सारा है घर खास से कोई भी टाल नहीं कर रहा। सारे एक कट्ठी छिड़क लाएगी। ले भाई ये बात याद बाटा के क्या दिया थी चटनी। माती मेरे देता थी। हाँ वह तो बताऊँ आधी आधी बटेगी। फिर हम तो थोड़ी थोड़ी लिया ना सारे। ओह खासी डांटनी पड़ा है आंधी आंधी भी के करा। नहीं ताकसी खड़ी खड़ी। आज तो दिन कन्यू नहीं बेरा पटा। कोट भर दो फारा होया है, कोट भर सांझ हुई है, कोट भर के होया है। करड़ा काम कर दिया दिन ने तो। लो भी चाय बन की तैयार हो गई है मेरी तो। और अच्छा खांसी जुकाम होया, किचन भी छूट गया। और किसी का बना चूरमा और किसी की बना चाह। ये देखो चाले चाले आई ताकसी इतनी माड़ी। क्या माड़ी? मेरी चाह और बड़का का चूरमा। या वैसे बड़ा खाते हैं। को नहीं खाती इबका बनी तो यही है। गाजर पाँख को कोई भी चीज़ जमाई को नहीं खाएगी। देखी के बात हुई बेराना। फिर ये जरड़ा है ना जानता कि चाले पाट रहे हैं। फिर दूध न दरू को ना दरू इब। अब क्यों रखना? कोई लेगा दूध लेगा? कोई नहीं देगा भी। दही जमान का करना पड़ेगा तो फिर है। ना जड्डा पांडा छोड़ा भी ना खांसी जुकाम पांडा छोड़ा। तो सर्दी तो 2 महीने तो होगी। सर्दी की क्या गलती है इसमें? तो मेरी गलती हुई ताकसिया खांसी जुकाम होने वाली। आपकी गलती है। खांसी जुकाम होने वाली हाँ की करे मनई सा। आपने ध्यान नहीं दिया होगा।
कुछ भी ना करया अपना थोड़ी होता है। होगा जब बताऊंगी। मेरा होता है रीजन लेकिन वो मेरी रीजन गलती से बताइए, रीजन बताइए जब। होता है। बता दूंगी मेरी गलती से होता है। अच्छा तो मेरा भी किम दिखा हो तो बता। अब मेरे को क्या बता बाबू। हाँ तो किम होया है को नहीं के बताऊँ बता मैं अब कोई हो गया लंबा चल गया। चलो भी अपनी पी लें चाह।